दोस्तों, जब इस लड़के का मोटरसाइकिल इस पुल में फंस जाता है तभी पीछे से यह दोनों बदमाश लड़के आकर इस ड्रम को इस मोटरसाइकिल वाले का मोटरसाइकिल में बांध देता है और एक एक करके इन दोनों बच्चे को ले जाकर इस ड्रम के अंदर डाल देता है। फिर यह दोनों बदमाश यहाँ से भाग जाता है, लेकिन इस मोटरसाइकिल वाले को इसके बारे में बिल्कुल भी पता नहीं लगता है। और इधर यह दोनों बदमाश उन दोनों बच्चों के घर जाकर बच्चे के पापा को बुलाकर कहता है, जिसने तुम्हारे बच्चे को किडनैप किया है हमें उसके बारे में पता चल गया है। फिर आगे क्या हुआ उसे देखने से पहले हनुमान जी के नाम लेकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर आगे ये बदमाश लड़का और बच्चे के पापा मिलकर इस मोटरसाइकिल वाले को रोककर अपने बच्चों को बचा लेता है।